وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه العزيز: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. اللہ سبحانہ و تعالی آپ سب پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے اور آپ سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے، اور جو اعمال ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا کے لیے انجام دیتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی انہیں قبولیت کا درجہ نصیب فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں دنیا اور آخرت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی کامیابی عطا فرمائے، اور آخرت میں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جنت الفردوس کا وارث بنائے. اور ساتھ ہی ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں علم سیکھنے اور سکھانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس تعلق سے ہماری نیتوں کو خالص فرمائے، اور ہمیں ریاکاری اور شہرت سے محفوظ فرمائے. آج کے درس میں انشاءاللہ ہم جو چیزیں پڑھیں گے وہ چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ سجدہ سہو کی صفت کیا ہے، یعنی کیا طریقہ ہے، کیسے ہم کو کرنا ہے، یہ دوسری چیز ہے سجدہ سہو کا حکم کیا ہے، یہ چیز ہم کو پڑھنی ہے. تیسری چیز ہم کو یہ پڑھنی ہے کہ سجدہ سہو کرنے کے بعد کیا ہمیں تشہد کرنا ہے، یعنی اتحیات وغیرہ پڑھنا ہے کہ نہیں. چوتھی چیز ہم کو یہ پڑھنی ہے کہ کیا سجدہ سہو کرنے کے بعد ہم سلام کریں گے کہ نہیں. یہ چار چیزیں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، اور اس کے بعد اگلے ہفتے سے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے اس کتاب کا انشاءاللہ ہم اسٹارٹ کریں گے. سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ سجدہ سہو کا حکم کیا ہے. پچھلے درس میں نے مختصراً آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی، مزید اس سجدہ سہو کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے ہم پھر سے اس چیز کو دہرا دیتے ہیں کہ سجدہ سہو کا حکم کیا ہے. تو اس تعلق سے اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ سجدہ سہو واجب ہے. کب واجب ہے؟ جب نماز پڑھنے والے سے نماز میں کوئی غلطی ہو جائے، جب نماز پڑھنے والے سے نماز پڑھنے کے دوران کوئی غلطی ہو جائے تو ایسی صورت میں نمازی کے لیے کیا واجب ہے؟ سجدہ کرنا واجب ہے. اور اس تعلق سے کافی روایات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود ہیں. ان روایات میں سے ایک روایت عبداللہ بن بحینہ رضی اللہ عنہ کی ہے، جو پچھلے درس کے اندر ہم لوگ الحمدللہ پڑھ چکے تھے. شاید اس حدیث کا نمبر میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا، تو میں آپ کو اس حدیث کا نمبر بتا دیتا ہوں، آپ لوگ حدیث نمبر نوٹ کر لیں. حضرت عبداللہ بن بحینہ کی روایت ہے، حدیث نمبر 6670 6670. اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. جب نماز کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی غلطی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ سجدہ سہو کرتے تھے. جیسا کہ عبداللہ بن مالک بن بحینہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی، وقام فی الرکعتین الاولیین، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دو رکعتوں سے کھڑے ہو گئے، قبل ان یجلس، اس سے پہلے کہ آپ بیٹھیں، یعنی آپ نے تشہد نہیں کیا. دو نماز دو رکعت کے بعد جو ہم تشہد کرتے ہیں، پہلا فرسٹ تشہد وہ آپ نے نہیں کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے. فموضع فی صلاته، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کو کنٹینیو کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اپنی نماز کو جاری رکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نماز کو جاری رکھا. پھر صحابی کہتے ہیں کہ فلما قضى صلاته، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری نماز جو ہے مکمل کی، یہاں تک کہ انتظر الناس تسلیما، لوگوں نے سلام کا انتظار کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب سلام پھیریں گے. فکبر وسجد، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہی؟ تکبیر کہی. وسجد، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا. قبل ان یسلیما، اس سے پہلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیریں. ثم رفع رأسہ، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے سے اپنا سر اٹھایا. ثم کبر، پھر
तकबीर कही, थुम सजदा फिर सजदा का, थुम कबरा फिर तकबीर कही, वह सजदा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया, थुम रफा रअसहु फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक सजदे से उठाया, थुम सल्लमा फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा। तो यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में जो गलती हुई, आपने तशहुद नहीं किया, तो आप सल्लम ने अपनी नमाज जारी रखी, यहाँ तक कि जब नमाज के इख्तिताम तक आप पहुँचे, लोग सलाम का इंतजार करने लगे, तो आप सल्लम ने क्या किया, तकबीर कही, एक सज्दा किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर की, दूसरा सज्दा किया, फिर आप सल्लम ने सलाम फेर दिया। इस हदीस के अंदर कई मसाइल हैं, इंशाल्लाह मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहली जो बात हमको बताएं कि सज्दा सहू क्या वाजिब है, कब, जब नमाजी से, नमाज पढ़ने वाले से नमाज में कोई गलती हो जाए, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ते हैं कि और भी इस ताल्लुक से जो है कई रवायत हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूद हैं, जिस सारी रवायत हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, एक दलील हमारे लिए काफ़ी है, जो वाज़ह दलील है कि अगर इमाम या मुनफरिद किसी से भी नमाज के अंदर सहू हो जाए, गलती हो जाए, वो चाहे उसमें ज़्यादती कर दे, चाहे उसमें कमी कर दे, चाहे उसको शक हो जाए, तो वो क्या करेगा, वो जो है सज्दा सहू करेगा। ये चीज़ हमने पढ़ ली। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर हम तालीमात को देखें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ मौके पर, यानी अलग अलग मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में गलतियाँ हुई, आप सल्लम भूले, और आप सल्लम भूले, ये इस ताल्लुक से जो हदीस थी वो मैंने आपको पहले बताई थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अनसा कमा तनसो, मैं भी भूलता हूँ जिस तरीके से तुम भूलते हो, मैं भी इन्नमा अना बशर मिथलुकुम, मैं भी तुम्हारी तरह एक इंसान ही हूँ, मैं भी तो इंसान ही हूँ, जैसे तुम भूलते हो वैसे मैं भूलता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरीके से हमें ये बात मालूम होती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में गलती की बिना पर कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दा सहू नहीं छोड़ा है। जब भी आपसे गलती हुई, आपको जब मालूम हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दा सहू किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी हिफाजत की। तो अब हमें पता चलता है कि जब नमाजी से गलती हो जाए तो नमाजी के लिए सज्दा करना क्या है, वाजिब है, नमाजी के लिए सज्दा करना वाजिब है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया भी था कि सल्लु कमा वाईतुमुनी उसल्ली, नमाज उसी तरीके से पढ़ो जिस तरीके से मुझे पढ़ते हुए देखो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब जब सहू हुआ, गलती हुई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दा सहू किया, तो हम भी सज्दा सहू करेंगे। कुछ उलमा ने इस ताल्लुक से इख्तिलाफ किया है कि सज्दा सहू क्या है, यानी फ़र्द है, सुन्नत है, वाजिब है, खैर, लेकिन जो बेहतर कौल है, जिसकी तरफ शेख़ुल इस्लाम इमाम तैमिया रहमतुल्लाह गए हैं, आप फरमाते हैं कि सज्दा सहू जो है ये वाजिब है उस इंसान के लिए, किस इंसान के लिए, जो नमाज में से किसी चीज़ को, नमाज के जो अहकाम यानी जो वाजिबात हैं, अरकान हैं, सुनन है, उसमें से कोई चीज़ अगर छोड़ देता है तो उसके लिए क्या करना, उसके लिए सज्दा करना वाजिब है। अब अगर वो कोई चीज़ नहीं छोड़ता है, यानी कोई चीज़ भूलता नहीं है, तो फिर सज्दा से उसके लिए वाजिब नहीं होगा, ठीक है। तो ये जो है राजिब कौल है। अब जो है हम पढ़ते हैं कि सज्दा सहू की सिफत क्या है, यानी सज्दा सहू की का तरीका क्या, हम सज्दा सहू कैसे करेंगे। बहुत आसान तरीका है, बहुत सारे लोग इसमें बहुत ज़्यादा मतलब कंफ्यूजन का शिकार होते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी होने होती है, बिल्कुल जो है सिंपल तरीका है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को अगर हम देखें, तो उलमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी अहादीस को जमा करने के बाद ये नतीजा निकाला है कि अन्नहु यजिब, कि जो सज्दा सहू की सिफत है, सज्दा सहू की सिफत में सबसे पहली बात आती है कि क्या सज्दा सहू के लिए तकबीर करनी है कि नहीं, यानी हम सज्दा सहू जब करेंगे तो तकबीर कह के सज्दा सहू करेंगे कि नहीं, पहली बात ये आई, ठीक है। तो इस ताल्लुक से उलमा कहते हैं कि यजिबु तकबीरु क़ब्ल कुल्ली सज्दतिन कि मिन सज्दति सहवी, कि सज्दा सहू के सज्दे में, सज्दा सहू के हर सज्दे में, यानी सज्दे से पहले तकबीर कहना, यानी अल्लाहु अकबर कहना, अल्लाहु अकबर कहना वाजिब है, अल्लाहु अकबर कहना वाजिब है, चाहे सलाम से पहले करें या सलाम के बाद करें। कब सलाम से पहले करना है, कब सलाम के बाद करना है, इसकी तफसील इंशाअल्लाह हम अल्लाह इब्न तैमिया रहमतुल्लाह की किताब से पढ़ेंगे। तो उलमा ने क्या किया, अन्नहु यजिबु तकबीरु क़ब्ल कुल्ली सज्दतिन मिन सज्दति सहवी सवाअन क़ब्ल सलामी
ام بعد, کہ ہر سجدہ سہو سے پہلے ہمیں تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا ہے, چاہے ہم سجدہ سہو سلام سے پہلے کریں یا سجدہ سہو سلام کے بعد کریں. اور اس تعلق سے جو ہے ایک روایت ہے جس روایت کے راوی محدث رسول سیدنا ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابہ میں سے ہیں, جلیل القدر صحابی ہیں. یہ آپ کی کنیت ہے, آپ کا جو اصل نام تھا وہ تھا عبد الرحمن بن صخر الدوسی رضی اللہ عنہ. آپ نے سن 7 ہجری میں اسلام قبول کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 3 سال رہے, لیکن 3 سال کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کا تعلق ایسا تھا کہ آپ سے پہلے جو صحابہ اسلام قبول کیے ان سے زیادہ انہوں نے حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث روایت کی. اور ہر طالب علم کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی سیرت پڑھنی چاہیے تو علم کی جستجو, علم کی طلب ہوگی. کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ علم کی طلب میں بھوک کی پیاس کی شدت کی بھی پرواہ نہیں کرتے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت آپ پڑھیں گے تو آپ کو یہ بات معلوم ہوگی. آج ہم لوگ چاہے استاد ہوں چاہے طلبہ ہوں ہم یا طالبات ہوں, ہم سب کی چاہے معلمات ہوں, ہم سب کا کیا ہے کہ ہماری کوئی مصروفیت آ جاتی ہے, ہماری کوئی ضرورت ہے, ہم علم کو چھوڑ دیتے ہیں یعنی اسے رک جاتے ہیں. نہیں, سلف کا یہ حال نہیں تھا. سلف کا یہ حال تھا کہ علم کو سب سے پہلے تر, یہاں تک کہ آپ سلف کے واقعات پڑھیں گے اور الحمدللہ یوٹیوب پہ جو ہے درس موجود ہے رحلات السفر الى طلب العلم, کہ سلف کے رحلات علم کے سفر کے لیے, کہ سلف نے علم کے سفر کے لیے کیسے علم حاصل کرنے کے لیے کیسے سفر کیے, کیا تکلیفیں جھیلی, آپ لوگ سنیں ضرور. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, اور اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری کے اندر 2 جگہ پر روایت کیا ہے, 482 اور 1229 1229. اور امام مسلم رحمہ اللہ نے 573 نمبر پہ 573 پہ روایت کیا ہے. اور یہ حدیث جو ہے بہت زبردست حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صلى بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدى صلاتي العشی, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں صلاۃ العشی میں سے کوئی نماز پڑھائی. صلاۃ العشی سے مراد ظہر یا عصر, ظہر یا عصر کی نماز میں سے کوئی نماز تھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی. اس کے بعد جو ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں, فصلى بنا ركعتين ثم سلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا 2 رکعتیں نماز پڑھی, یعنی ظہر عصر کی نماز تو 4 رکعت ہوتی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز پڑھی, 2 رکعت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر دیا. پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد فقام الى خشبۃ معروضۃ فی المسجد فاتكا علیہا کانہ غضبان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیری, اور سلام پھیرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, ایک لکڑی کی لاٹھی تھی جو مسجد میں تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ٹیک لگا کر کھڑے ہو گئے, ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غضبان ہوں, غصے سے ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں. پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ووضع یدہ الیمنى علی اليسرى وشبك بين اصابعه ووضع خده الايمن على ظهر كفه اليسرى وخرجت السرعان من ابواب المساجد, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا, دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھا, اور رکھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, ان کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں داخل کیا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پہ رکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ کی انگلیوں کو بائیں ہاتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داخل کیا. پھر اللہ ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اور آپ نے اپنے دائیں رخسار پر, اس کو کہتے ہیں رخسار, ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائیں رخسار پر کیا کہتے ہیں مبارک کو, یعنی دائیں رخسار مبارک کو بائیں ہاتھ کی ہتھیلی سے سہارا دیا, ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہارا دیا. جو لوگ نماز پڑھ کر جلدی نکل جایا کرتے تھے, یعنی جو جن لوگوں کی عادت تھی کہ نماز جن صحابہ کی کہ نماز پڑھ کے جلدی نکل جانا, تو جن لوگوں کی یہ عادت تھی کہ نماز پڑھ کے جلدی نکل جانا, ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ نماز پڑھ کے مسجد کے دروازوں سے نکل چکے تھے, ٹھیک ہے. پھر کیا ہوا,
फिर कहते हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, फ़क़ालू कसरति सलात व फिल क़ौम अबू बकर व उमर फ़हाबा अन युकल्लिमाहु व फिल क़ौम रजुल फी यदैही तूल युक़ालु लहू ज़ुल यदैन। अल्लाहु अकबर। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो अदब था, आप सल्लम की जो मोहब्बत थी, आप सल्लम का जो एहतराम था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तादीम थी, वो हम सोच भी नहीं सकते। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि फिर लोग कहने लगे कि कसरति सला, क्या नमाज को कम कर दिया गया है, क्या नमाज कम कर दी गई है। और उन लोगों में हज़रत अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद। सहाबा में सबसे बड़े सहाबा फजीलत के एतबार से अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और ये वो दो सहाबा हैं जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हज़रत उमर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अनहुमा को, अब आपने इन दोनों के हाथ उठाए, हाथ यानी हाथ पकड़ के इन दोनों हाथ उठाए कि ये दुनिया में मेरे साथी हैं और आखिरत में भी मेरे साथी होंगे। और अल्लाह सुबहानहु तआला ने आपको मौत के बाद भी एक दूसरे का साथी बना दिया, आपकी कब्रें आज भी साथ जो है साथ हैं। ये बहुत बड़ा दर्जा है, बहुत बड़ी फजीलत है सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। तो हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी उन हाज़िरीन में क्या थे, मौजूद थे, हज़रत अबू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते। लेकिन उन्हें हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी आपसे बोलने की हिम्मत ना हुई कि ये कहें कि नमाज कम कर दी गई है, क्या नमाज जो है कम कर दी गई है या भूल गए, हिम्मत नहीं हुई। फिर कहते हैं कि उनमें से एक शख्स थे जिनके हाथ लंबे थे, उन्हें कहा जाता ज़ुल यदैन, उन्हें कहा लंबे हाथ वाले, ज़ुल यदैन लंबे हाथों वाले। उस सहाबी का नाम था ज़ुल यदैन। वो सहाबी ने हिम्मत की, क्योंकि मामला दीन का था, मामला नमाज का था, सहाबी ने हिम्मत करके बड़े अदब से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, कहा या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अनसीत अम कसरत सला, क्या आप भूल गए हैं या नमाज में कमी कर दी गई है, कि यानी आप कहीं आप भूल गए हैं, दो रकात आपने नमाज पढ़ाई है, क्या आप भूल गए हैं, भूल गए हैं या नमाज कम कर दी गई है, यानी अल्लाह की तरफ से हुक्म आ चुका है कि नमाज दो रकात हो गई है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लम अनसा व लम तुक्सर, नहीं मैं भूला हूँ, नहीं नमाज कम हुई है, नहीं ना मैं भूला हूँ और नहीं नमाज कम की गई। अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म था। यहाँ इस हदीस से, इस आप सल्लम के अल्फाज से पता चलता है कि अल्लाह के नबी सल्लम को गैब का इल्म नहीं था। अगर गैब का इल्म होता तो आप सल्लम ये बात नहीं कहते और आप सल्लम दो रकात नमाज पढ़ के सलाम नहीं फेरते। तो सहाबी ने कहा मनी फ़काल अकमा यकूलु ज़ुल यदैन फ़कालु नअम, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे सहाबा से पूछा कि क्या ज़ुल यदैन सही कह रहे हैं, तो दूसरे सहाबा ने बोला कि हाँ। अल्लाह अकबर। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, फतकद्दम फसल्ला मा तरका, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े, यानी इमामत के लिए आगे बढ़े, फसल्ला मा तरका, और जो चीज छूट गई थी आपने उसको पूरा किया, यानी दो रकात को पूरा किया। थुम्मा सल्लमा, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम किया। थुम्मा कब्बरा, फिर सलाम के बाद आपने तकबीर कही। वसजदा मिثل سجوده او اطول, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दे के मिसल सज्दा किया या उससे कुछ लंबा, ठीक है। थुम्मा रफा रअसहु व कब्बरा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दे से अपना सर उठाया और तकबीर कही। थुम्मा कब्बरा व सजदा मिثل سجوده او اطول, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, तकबीर कही और उसी तरीके उससे लंबा सज्दा किया। थुम्मा रफा रसहु, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक क्या है उठाया। वकब्बर, और तकबीर कही। फरुब्बमा सअलूहु थुम्मा सल्लमा फयकूलु, यानी फयकूलु नुबितु अन इमरान इब्न हुसैन قال ثم صلى, ये रावी के अल्फाज हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, तकबीर कही और दूसरा सज्दा किया या मामूल के मुताबिक या उससे भी तवील यानी लंबा सज्दा किया, फिर सर उठाया और तकबीर कही। और लोगों ने इस रवायत में मोहम्मद बिन सीरीन रहमतुल्लाह हैं जो बहुत बड़े ताबई हैं, जिनका पूरा घराना मुहद्दिस था, और इनकी मशहूर बहन हफ्सा बिनत सीरीन रहमतुल्लाह का आपने नाम सुना होगा, मशहूर मुहद्दिसा थी, भाई बहन सब मुहद्दिसा थे और कुतुब सित्ता के हदीस एक हदीस कुतुब सित्ता की रवायत में से हैं। तो लोगों ने बार बार इब्न सीरीन से पूछा कि क्या फिर सलाम फेरा,
तो वो जवाब देते कि मुझे खबर दी गई है, इमरान बिन हुसैन कहते थे क्योंकि मोहम्मद नज़ीर रहमतुल्लाह की मुलाकात हुई थी साहबा से कि आप सल्लल्लाहु ने फिर सलाम फेरा, और दूसरी अहादीस के अंदर इसकी तफसील मौजूद है। अब यहाँ देखिए कि जो सज्दा सौ की जो सिफत है वो सिफत हमारे सामने बयान की गई है, वो सिफत क्या है कि तकबीर को सज्दा सहू के लिए तकबीर कहने यानी अल्लाह अकबर कहना वाजिब है। फिर जब हम सज्दे से उठेंगे फिर हम क्या कहेंगे, अल्लाह अकबर कहेंगे, फिर दूसरे सज्दे में जाएंगे अल्लाह अकबर कहेंगे, फिर तीसरे सज्दे से दूसरे सज्दे से उठेंगे अल्लाह अकबर कहेंगे, फिर सलाम फेरेंगे। ये सज्दा सहू की कैफियत है। और सज्दे के अंदर क्या करना है, सज्दे के अंदर क्या करना है, तो सज्दे के अंदर सज्दा सहू के अंदर भी नमाजी को वही कुछ करना है जो वो नमाज के सज्दे में करता है, यानी सात आदा पर सज्दा करना, नाक पिशानी दोनों हाथ दोनों घुटने दोनों पैर कदम इस पे सज्दा करना, और अपने जो बाजू हैं इन बाजुओं को अपने पहलू से यानी अपने हाथों को पहलुओं से अलग रखना, और अपने पेट और रान से और अपने क्या कहते हैं और उसके अंदर जो है सुभान रब्बी अलआला दुआ पढ़ना। और सुन्नत ये है कि यानी एक मरतबा पढ़ना वाजिब है जैसा कि हम शुरू तो सलाह के अंदर पढ़ चुके, और इसकी तीन मरतबा तकरार करना यानी तीन मरतबा सुभान रब्बी अलआला सुभान रब्बी अलआला सुभान रब्बी अलआला तीन मरतबा इसको दोहराना सुन्नत है। अगर किसी ने इससे ज़्यादा भी किया तो कोई भी मसला नहीं है। और दीगर और दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीगर और दुआएं साबित हैं, सुब्हान कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर्रूह सुभान दिल जबालूती वल मलकूती वल किब्रियाई वल अज़्मा अल्लाहुम्मा लका सजदतु वबिका आमनतु वगैरह, जो दुआएं हैं वो दुआएं कोई भी दुआ जो है हम पढ़ सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं इंशाल्लाह। फिर जब हम सज्दा करके उठेंगे तो हम क्या करते हैं, बैठते हैं, ठीक है। तो बैठने की भी वही कैफियत है जो हम नमाज में बैठते हैं कि हम अपने जो है बाएं पैर पे जो है बैठेंगे, दायां पैर जो है खड़ा करेंगे, और अपनी जो उंगलियां हैं हाथ की उंगलियां जो है ये हम अपने घुटनों पे रखेंगे, ठीक है। और दूसरी बात ये कि दोनों सज्दों के दरमियान भी हम वही दुआ पढ़ेंगे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के दोनों सज्दों के दरमियान दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा अग़फिरली वरहमनी या रब्बी अग़फिरली रब्बी अग़फिरली, ठीक है। और ये और इसके अंदर भी इत्मीनान करना है, इत्मीनान से सज्दा करना है, दोनों सज्दों के दरमियान इत्मीनान से बैठना है, फिर दूसरा सज्दा करना है जैसे हमने पहला सज्दा किया, और उसके बाद सलाम फेर देना, उसके बाद सलाम फेर देना, ठीक है। तो ये मसला क्लियर हुआ। अब इसके बाद दूसरा मसला आता है, ठीक है, और भी इस ताल्लुक से रवायत मौजूद हैं लेकिन वक्त इतना नहीं काफ़ी हो जाएगा इसलिए वो रवायत हम नहीं जिक्र करें। सही बुखारी, आप हदीस नंबर नोट कर लें, आप लोग देख लें, सही बुखारी 1424 1224, इसी तरीके से सही बुखारी के अंदर 6670 पे अहादीस मौजूद हैं, आप इन अहादीस को भी देख लें, उसके अंदर भी जो है आपको ये तफसीलात मिलेंगी। जो अब्दुल्ला बिन बुहैना रज़ी अल्लाह अन्हु की जो रवायत थी वो रवायत जो हमने पहले पढ़ी वही रवायत है, ठीक है। और अब इसके बाद जो हमको मसला पढ़ना हुआ है कि क्या सद्दा सहू के बाद तशहुद पढ़ना है यानी अतहियात पढ़ना है, सद्दा सहू के बाद क्या हमको अतहियात पढ़ना है कि नहीं पढ़ना, ये मसला है और इसको इसकी जानकारी भी जरूरी है, बहुत सारे लोगों को इस ताल्लुक से इल्म नहीं। तो अगर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका देखें, अहादीसों को देखें, तो उलमा इकराम ये बात कहते हैं कि सज्दा सहू के बाद तशहुद नहीं है, सज्दा सहू के बाद तशहुद नहीं है, ठीक है। सज्दा सहू के बाद हमें दुआ नहीं, तशहुद अफ़रियाद वगैरह नहीं पढ़ना, हमें डायरेक्ट सलाम फेरना है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोग, कोई भी सही दलील ऐसी मौजूद नहीं है, वो लोग जब नमाज में गलती होती है, ठीक है, एक गलती रुकन में हुई तो उस रुकन को हम दोहराएंगे, लेकिन अगर गलती किसी और चीज़ में भी होती है तो भी वो पूरी नमाज को दोहराते हैं। और दूसरा तरीका है कि सज्दा सहू जो वो करते हैं तो जिस नमाज में गलती हुई तो वो अतहियात पढ़ने के बाद शायद एक सज्दा करते हैं, फिर जो है दुआएं पढ़ेंगे, फिर दूसरा सज्दा करेंगे। ये तरीका गलत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित नहीं है, ठीक है। अब रहा ये मसला कि तशहुद के बाद यानी सज्दे के बाद हमें तशहुद नहीं करना है, सज्दे के बाद हमें तशहुद नहीं करना है, तो इस ताल्लुक से सही मुस्लिम की रवायत है जिसको इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने 571 यानी 571 और ये रवायत आपको इस्लाम 360 पे जिस नंबर से मिल जाएगी 1272 पे आपको मिल जाएगी। इस हदीस के रावी जो हैं वो अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। इसी तरीके सही मुस्लिम के अंदर भी
सही मुस्लिम के अंदर दूसरी एक और रवायत है इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह, इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु जलील कदर सहाबी हैं, और अबू सईद खुदरी ये भी जलील कदर सहाबी हैं, और यानी इनकी रवायतें भी कसरत से हैं। इनका इनका नाम जो है, ये कुनियत है, इनका नाम था साद बिन मालिक बिन सिनान अल अंसारी, ऐसे इनका नाम था, सईद बिन सिनान या साद बिन सिनान, ऐसे कुछ नाम था अल्लाह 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 अल्लाह। ठीक है, तो सही मुस्लिम की ये रवायत जो है, ये रवायत आप लोग नोट कर लें, नंबर नोट कर लें इंशाल्लाह। इस रवायत से हमें क्या पता चलता है, इस रवायत से हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरी रवायत से भी, और इस रवायत से ही वादे हो जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सद्दा सहू के बाद तशहुद नहीं करते थे, सद्दा सहू के बाद तशहुद नहीं करते थे। ठीक है, तो इस चीज़ को इस हदीस को हम पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह मसला वादे हो जाएगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा शक्का अहदुकुम फी सलातिही, जब तुम में से किसी को अपनी नमाज के अंदर शक हो जाए, فَلَمْ يَدْرِ كَمْ صَلَّى ثَلَاثًا أَمْ أَرْبَعًا, और उसे ये मालूम न हो कि उसने तीन पढ़ी या चार पढ़ी, فَلْيَطْرَحِ الشَّكَّ, तो वो शक को छोड़ दे, وَلْيَبْنِ عَلَى مَا اسْتَيْقَنَ, और बिना करे उस पर जो जिस चीज पर उसको यकीन है। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से किसी को नमाज में, अपनी नमाज में क्या हो जाए, शक हो जाए कि उसने तीन रकात नमाज पढ़ी या चार पढ़ी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हल बताया कि क्या बताया कि فَلْيَطْرَحِ الشَّكَّ وَلْيَبْنِ عَلَى مَا اسْتَيْقَنَ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम फिर क्या करो, शक को छोड़ दो और जितनी रकातों पर उसे यकीन है उन पर बुनियाद रखो। यानी यकीन, आपको शक है कि आपने तीन पढ़ी कि चार पढ़ी, तो यकीन आपका किस पे, यकीन है कि आपने तीन पढ़ी, आपको शक किस में है कि आपने चौथी पढ़ी कि नहीं पढ़ी, लेकिन ये यकीन है कि आपने तीन पढ़ी है, तो आप तीन पर बिना करके एक रकात और पढ़ लेंगे। और क्यों पढ़ेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, सुम्मा यस्जुदु सज्दतैन क़ब्ल अन युसल्लिमा, फिर वो क्या करे, दो सज्दा करे इससे पहले कि वो सलाम करे। यानी सलाम से पहले दो सज्दा करना है, तो ये नहीं कि सज्दे के बाद दुआ करनी है फिर सलाम, नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुम्मा यस्जुदु सज्दतैन क़ब्ल अन युसल्लिम, कि यानी सलाम से पहले वो क्या कर ले, सज्दा सहू कर ले, तो मतलब ये कि दुआ नहीं पढ़ी। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ इन कान सल्ला खमसन शफअना लहू सलातहू व इन कान सल्ला इत्मामन ली अरबईन كانت ترغيما للشيطان, الله اكبر, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर उसने पांच रकातें पढ़ ली हैं तो ये सज्दे उसकी नमाज को जुफ्त बना लेंगे, जुफ्त यानी छह बना देंगे, ठीक है, और अगर इसने चार को कंप्लीट कर लिया था तो ये सज्दा शैतान के लिए जिल्लत और रुसवाई का बाइस होगा, तो ये सज्दा शैतान के लिए जिल्लत और रुसवाई का बाइस होगा। तो ये इस हदीस से हमें क्या पता चला कि यानी सद्दा के बाद दुआ नहीं पढ़नी, सद्दा के बाद हमें दुआ नहीं पढ़नी है। और ये इस तरह की रवायत इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मौजूद है सही मुस्लिम के अंदर 574 नंबर पे, 574 पे, तो उसमें उसको भी आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यानी इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला की हदीस उसमें इस तरीके से है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब गलती हुई, यानी जब आप फसल्ला रकअतन, तो आप उसमें क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गलती क्या हुई थी, आप सल्लम ने तीन रकात नमाज पढ़ ली थी, ठीक है, जो तीन रकात आप सल्लम ने नमाज पढ़ी, तो आप लोगों ने जब कहा कि आपने तीन पढ़ी है, ठीक है, तो आप सल्लम ने एक रकात और नमाज पढ़ी, और उसके बाद आप सल्लम ने क्या किया, ثُمَّ سَلَّمَ, फिर आप सल्लम ने क्या किया, सलाम फेरा, ثُمَّ سَجَدَ سَجْدَتَيْنِ, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सज्दे किए, ثُمَّ سَلَّمَ, फिर सलाम फेरा। यानी अगर हम सज्दा सहू सलाम से पहले करते हैं तो भी हमको सज्दा सहू के बाद दुआ नहीं पढ़नी है, अगर हम सलाम के बाद करते हैं तो भी हमको दुआ नहीं पढ़नी है, सिर्फ सलाम फेरना है, ठीक है। तो उलमा कहते हैं कि इन हदीस से साबित हुआ कि सज्दा सहू जो है ये सलाम के दरमियान, यानी सलाम से पहले, और सज्दा सहू और सलाम के दरमियान दुआ का जिक्र अहादीस के अंदर मौजूद नहीं है, दुआ का जिक्र अहादीस के अंदर मौजूद नहीं है इसलिए। और दूसरी बात यह है कि नमाज के अंदर जो तशहुद है वो सिर्फ दो हैं, अगर चार रकात नमाज है तो
तो एक तशहुद हम दो रकात के बाद पढ़ेंगे और दूसरा तशहुद हम सेकंड यानी आखिरी रकात में पढ़ेंगे। इसके अलावा कोई और तशहुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित नहीं, और सज्दा सहू के लिए तशहुद ये मशरू नहीं है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये चीज़ साबित नहीं है। अब रहा आखिरी मसला, इसको पढ़ के इंशाल्लाह हम दर्स खत्म करेंगे कि क्या सज्दा सहू के बाद सलाम फेरना है कि नहीं, सज्दा सहू के बाद हमें सलाम फेरना है या सज्दा सहू कर लिए खलास हो गया। तो अगर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस को देखें तो उलमा ने यह बात कही है कि अन्नहु यजिब अन युसल्ली मा बाद सज्दति सहवी सवा अन क़ब्ल अस्सलाम कानत अम बाद, कि नमाजी पर वाजिब है कि वो सज्दा सहू के बाद सलाम करे, चाहे वो सज्दा सहू सलाम से पहले करे या सलाम के बाद करे। यानी अगर वो सलाम से पहले करता है तो नमाज का सलाम है ही, वो उसे करना ही है, लेकिन अगर उसने सलाम फेर लिया था उसके बाद सज्दा सहू किया तो भी सज्दा सहू के बाद उसको सलाम फेरना है लेकिन दुआ नहीं पढ़नी। तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है। और इस ताल्लुक से जो रवायत है वो रवायत के जो है इमरान बिन यानी अब्दुल्ला बिन बुहैना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो रवायत मैंने आपको बताई सही बुखारी की रवायत हदीस नंबर 6670 जिसके अंदर है कि सल्ला लना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रकअतैन मिन बाद अस्सलावात, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद नमाज़ों में से किसी नमाज के आप सल्लम ने दो रकात नमाज पढ़ाई, ثم قام فلم يجلس, आप खड़े हो गए और आप नहीं बैठे यानी आपने फर्स्ट तशहुद नहीं किया, فلما قضى صلاته ونظرنا تسليما, और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पूरी करने की हमने सलाम का इंतजार किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकबीर कही सलाम से पहले, फिर दो सज्दा किए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा। तो इसका इस हदीस से हमें पता चला कि सलाम सज्दा सहू के बाद क्या करना है, सलाम फेरना है। इसी तरीके से अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वाली जो यानी अबू सईद खुदरी वाली जो हदीस हम पहले पढ़े उस हदीस से भी क्या पता चलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सज्दा किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सज्दे का हुक्म दिया कि जैसे शक हो जाए तो वो यकीन पर बिना करे और फिर जो है दो सज्दा सहू करे और सलाम फेर दे। और इमरान हुसैन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत में भी ये बात मौजूद है। तो ये चीज़ें जो है आज के दर्स में आप लोगों को बतानी थी। अल्लाह सुबहान तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहान तआला मुझे और आपको सज्दा सहू के अहकाम सही तरीके से समझने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह सुबहान व तआला जो कुछ हम पढ़ते हैं पढ़ाते हैं सीखते हैं सिखाते हैं अल्लाह सुबहान तआला में इखलास की दौलत से मालामाल फरमाए, रियाकारी और शोहरत से महफूज फरमाए, और अल्लाह सुबहान तआला हमें अपनी तमाम इबादतों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह सुबहान व तआला हम दीन में हर तरह की बिदआत और खुराफात से हमें अपनी हिफाजत में रखे, और अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको हम सबको तमाम मोमिनीन और मोमिनात तमाम मुस्लिमीन और मुस्लिमात को इबलीस और इबलीस की दुर्रियत के हमलों से हमें महफूज फरमाए। अल्लाह सुबहान व तआला हमें ऐसा तकवा दे जो तकवा अल्लाह सुबहान व तआला से करने का हमें हक है, जैसा अल्लाह सुबहान व तआला ने कहा कि तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, अल्लाह से ऐसा डरो जैसा डरने का हक है। अल्लाह सुबहान तआला हमें वैसा तक़वा नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान।